इसका स्लीप साइकिल सेट हुआ, इसकी तारीफ की, उसी रात से ऐसा पथरी फट जाती है, पूरा एक्सपेक्टेशन की वाट लगा देती है। ऑफिस से निकला हूँ, बस का वेट कर रहा हूँ। ऑलमोस्ट 20 मिनट्स हो गए मुझे बस स्टॉप पर, लेकिन बस अभी तक आई नहीं है। तो यस, वेटिंग फॉर द बस। आई होप जल्दी आ जाए क्योंकि आज घर भी जल्दी पहुंचना है। श्रावणी ने तन्वी को बहुत सताया, मुझे कॉल आया था। 12:20 भाई ने 25 मिनट में पहुंचा है मुझे रैपिड वाले ने। बाल खराब हो रहा है। पहुंचता हूँ अभी घर पे, खाना वाना खा के कुछ सो जाऊँगा। घर पहुंचा हूँ लेकिन तन्वी श्रावणी को फीड करा रही है, तो 2-5 मिनट बाहर ही रुकना पड़ेगा। उसको लेकर उठ नहीं सकते, मतलब दूध पी ले तो उसके बीच में उसको रुका कर दरवाज़ा नहीं खोल सकते। तो क्या, आई एम वेटिंग। कहाँ से कोई आवाज नाही येत? श्रावणी, आम्हाला वाटलं होतं ही फीडिंगच्या नंतर झोपेल, पण ही तर जागी आहे, वाईड अवेक। आणि किती सतावलं आज हिने तुला? यहाँ पे उसने ऐसे किया और तेरी कसम मैं रोई हूँ क्योंकि उसके नाखून बड़े हैं और ये ऐसे, ये उसके तो छोटे छोटे हाथ हैं, यहाँ पे ये हो गया। और मम्मी, इसने मेरे को नाखून मारा, मैं रोई, मेरे को रोता देख के ये भी रोई, और मम्मी हम दोनों को देख के हंस रहे हैं कि क्या नखरे चल रहे हैं। और पूरा दिन मैंने उसको उठाया, मेरे दोनों हाथ दुख रहे हैं बहुत बुरी तरह से, क्योंकि उसको किसी और के पास नहीं जाना, मेरे पास रहना है। उसको बैठना नहीं है, उसको खड़े होना है, झुक के उसका टॉय लेना है और झुके झुके खेलना है, खड़े रह के भी नहीं खेलना। कैसे उसको संभालू बता? मेरा हाथ दुखी क्या श्रावणी? का सतवले तू आईला? का सतवतेस आईला? बोल, उत्तर दे। आईला का सतवतेस तू? उसको छोड़ के मैं उसके सामने से कहीं जाने का नहीं, तो भी वो रोती है। वो तो पता है। का सतवतेस तू आईला? उसको ऐसे पकड़ा ना, और समझ वहाँ पे अभी टाइगर है, उसको टाइगर के पास जाना है, तो पूरा ये एक हाथ पे उसका पूरा वजन ऐसे दे देती है वो। ये पूरा मेरे को यहाँ से यहाँ तक दुख रहा है, मुझे नींद आ रही है, कोई मुझे सोने बोले ना तो मैं जागू ही ना 2 दिन तक। और वो देख, 1 घंटा ऊपर वो फीड ले रही थी और सो रही थी। मैं आया, दरवाज़ा खोलना पड़ा, और जैसे ही दरवाज़ा खोलने के लिए तन्वी उठी, ये जाग गई मैडम। और अभी ये 2 घंटे से पहले सोने नहीं वाली। परसों वो 4 बजे तक जागी थी सुबह के, कल 3:30 बजे तक जागी है, और अभी आज पता नहीं। बीच में इसका स्लीप साइकिल बहुत अच्छा होता है, मतलब बहुत अच्छे से रात को सोती है। सिर्फ बीच में नहीं, इसका स्लीप साइकिल सेट हुआ, इसकी तारीफ की, उसी रात से ऐसा पथरी फट जाती है, पूरा एक्सपेक्टेशन की वाट लगा देती है। आज तुमने तारीफ की ना, अब मैं नहीं सोऊंगी, ये होता है उसका। चैलेंज ले लेती है वो। क्यों ऐसा कर रही है? का करते श्रावणा तू असं? असं नाही करायचं बाबा, आईला नाही सतवायचं। आज उसको वो प्ले ग्राउंड में लेके गए थे, उछल रही थी, खेल रही थी, हमको लगा थोड़ी सी फिजिकल थक एक्टिविटी जाएगी हुई तो है। सो जाएगी, ऐसा। हाँ। घर आके हमने एस्टिमेशन लगाया 1-1.5 घंटा सोएगी, 45 मिनट्स के अंदर जग गई। बाबा देखो कैसे धक्के मारती है। एका हातावर ती मुलगी पडू शकते। और सबसे ज्यादा कहाँ पे पता है? लिफ्ट में जा रहे हैं ना तब करती है। लिफ्ट में जाली भी होती है, अपनी वाली जाली है ना, वहाँ पे ऐसे हाथ डालेगी वो, उसको जाली पकड़नी होती है। ही मुलगी मस्तीखोर होणार आहे। अब बहुत मार खाएगी फिर। आता बघ तिचं काय सर्कस चाललंय। पडशील श्रावणा तू।
चल चल अपन जेवूया यार, 1 बज गया, हम लोगों का खाना अभी तक बाकी है। चल चल जेवूया, डिनर कर लेते हैं। इसका क्या करें? इसको मैं लेता हूँ, लेते लेते डिनर कर लेंगे वहाँ बच्चों को। फादर फादर मगाचपासून तिला उचकी लागलेली आहे आणि तन्वी वॉशरूमला गेली आहे. सो आम्ही दोघं इथे आहोत. लवकर तन्वी आली पाहिजे. सो तिला जनरली उचकी लागल्यावरती आम्ही तिला थोडं दूध पाजतो, त्याने तिची उचकी थांबते. हो बाबा. आणि जास्त वेळ जर उचकी राहिली ना तर ती रडायला लागणार. हा ना श्रावण? या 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 या